Any economy strategy should be based on one static source, which has both concepts and facts for the PYQs and the questions to come in the prelims examination. The concepts and facts should be tested by us through MCQs, questions karke test karna hai unka. Then these MCQs should be explained by the help of lectures because they have difficult concepts that we sometimes do not understand. If we have doubts in these particular lectures or in these particular MCQs or concepts, then our doubts should be addressed and redressed. Then for these concepts and facts, other than the static portion, there should be current affairs coverage. Current affairs coverage will be of two type, an yearly compilation or yearly current affairs and the budget and economic survey. What if I tell you that in this one single video, I will be providing all of this? Maza aayega? Toh ruko last tak, suno. Only serious candidates will be able to listen to this. Baki log thodi der baad hi skip karne lagte hain, chhodne lagte hain video. So if you are a serious candidate, listen to this. I'll give you a complete 9-day strategy to do everything. Sab kuch cover ho jayega aapka. Sari cheezon mein main kaise help karunga. Is lectures mein PYQs bhi dikhaunga, sab karunga. Theek hai? Chaliye, let's begin then. Good evening, good morning, good afternoon, everybody. I welcome you back to Understand UPSC. My name is Satyam Jain, and in this particular video, we will be doing a threadbare analysis and an ultimate strategy for the most dreadful yet the most important subject that makes a difference in the prelims examination, known as economics. Let's begin. Let us look at the trends in economy in the prelims for UPSC. Dekhe, in the year 2018, there were 25 questions from economy. In the subsequent years, it went to 27, as high as 27, then it came to 20, then it came a bit low to 15, then again to 20, and then 2023 was a number of 16. In 6 saalon mein, in these 6 years, there were 123 questions that were asked from economy. Ye number thoda bahut upar niche ho sakta hai, majorly 120 maan ke chalo, which means around 20 questions every year. Is saal bhi economy स्टैटिक प्लस करंट मिला के 20 क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे, मैं अभी बता रहा हूं आपको. नाउ 20 क्वेश्चंस तो पॉलिटी के भी आ जाते हैं, इकोनॉमी ज्योग्राफी के भी आ जाते हैं, तो इकोनॉमी सॉरी एनवायरमेंट और ज्योग्राफी के भी आ जाते हैं, तो इकोनॉमी स्पेसिफिकली इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये एज गिविंग है. पॉलिटी के क्वेश्चंस लगभग सब ठीक कर लेंगे, सबने लक्ष्मीकांत पढ़ी है. ज्योग्राफी एनवायरमेंट लंबा है, सब नहीं कवर करते हैं. इकोनॉमी एक ऐसा सब्जेक्ट है, इफ यू आर डन विद कॉन्सेप्ट्स, if you have the right strategy, if your concepts are built and you are able to remember certain facts from the right source, you will be able to score at least 80% marks from these 40 marks of 20 questions. Meri video dekh lo, ye baat sun lo, is lecture mein 32 marks sirf economy se aa jayenge. Mazak nahi kar raha hu, har saal khud karke aata hu kyunki meri economy strong hai. To sun lo dhyan se, samajh lo, you will see the difference. Chaliye, let us begin and let us understand through PYQs and let us try to trace the source ki bhai questions aa kahan se rahe hain aur kaise questions aa rahe hain, because any strategy, any concrete strategy will only and only be based upon the PYQs. Let us have a look. This is the 2023 paper and I will take you through the questions of economy. This is the first question, hai na, skip mat karo, dhyan se sun lo ek bar, aapke kaam ki cheez hai, padhai raha hu. The first thing is, India, despite having uranium deposits, depends on coal for most of its electricity. ये concept है बहुत simple सा, PYQ में as it is repeat भी हो रखा है 2021 में, कि भाई India का major energy जो requirement fulfill होती है वो coal से होती है. Very simple. Second is, uranium enriched to the extent of at least 60% is required for production of electricity. Now ये fact है. So in this particular question, a concept was tested कि आपको पता है कि energy का concept, energy bracket का concept India में. In this particular statement, a fact was tested. ठीक है, आंसर की चिंता छोड़ो, बात सुनो. Now, this particular question from economics regarding a port and why is it well known for? It is entirely factual. Kamrajar port, Mundra port, Vishakhapatnam port, ये किन चीजों के लिए port है? Entirely factual है ये, right? But ये जो fact है, ये भी बहुत ज़्यादा current affairs में dominate करता हुआ दिख जाता है. Let us move ahead. रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया स्टेरिलाइजेशन कब करता है? बेसिक कॉन्सेप्ट, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट है इकोनॉमी का ये. ठीक है, ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन हो गया. सिमिलरली गवर्नमेंट बॉन्ड मार्केट, मनी मार्केट सॉरी कॉल मनी मार्केट, ट्रेजरी बिल, स्टॉक मार्केट, इनमें से क्या क्या कैपिटल मार्केट के पार्ट है? या तो आपने इसको कॉन्सेप्ट में पढ़ा होगा कि भाई अगर आपको पता है कैपिटल मार्केट और मनी मार्केट का सिंपल सा कॉन्सेप्ट, इफ यू नो दिस,
आपके लिए कॉन्सेप्ट हो गया ये. इफ यू डू नॉट नो दिस तो आपने फैक्ट के रूप में पढ़ा होगा ये. तो या तो आपको फैक्चुअली पता होना चाहिए या फिर आपका कॉन्सेप्ट बिल्ड हो, आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे. देन सिमिलरली लुक एट दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन, स्मॉल फार्मर लार्ज फील्ड्स का मतलब क्या होता है. दिस इज अ रैंडम थिंग, ये ना कॉन्सेप्ट है ना फैक्ट है. अगर क्लासीफाई करना है तो फैक्ट है, बट ए फैक्ट भी कहीं से मिलता विलता नहीं है. सो दिस इज अ रैंडम थिंग, इट्स ओके. लेट अस लुक एट दिस क्वेश्चन. एमएसपी के ऊपर क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल और फैक्चुअल दोनों है. क्यों? बिकॉज इट इज स्पेसिफिकली आज निगर या नाइगर इज अ खरीफ क्रॉप, बट गवर्नमेंट एमएसपी इसके लिए देता है कि नहीं देता है, ये कॉन्सेप्ट से भी सॉल्व हो सकता है. ट्राइबल पीपल इंडिया में नाइगर को यूज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, कॉन्सेप्ट है. सो दिस इज बोथ अ कॉन्सेप्चुअल एंड अ फैक्चुअल क्वेश्चन. लुक एट दिस, इनटेंजिबल इन्वेस्टमेंट कौन कौन से हैं इनमें से. कंप्लीटली कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, कंप्लीटली कोई फैक्ट नहीं है इसमें. यू डू नॉट नीड टू रोट लर्न दीज थिंग्स. अगर आपको पता है टेंजिबल इनटेंजिबल इन्वेस्टमेंट, इट केम इन 2019 एज वेल. इफ यू नो दिस यू विल बी एबल टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. बात समझ में आ गई. लुक एट दिस, 15 फाइनेंस कमीशन के जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस थे उनका पूछ रखा है. नाउ इधर यू कैन डू इट विद कॉन्सेप्ट और विद फैक्ट. अगर आपने रटा है कि भाई दीज आर द 6 फैक्ट्स और दीज आर द 6 क्राइटेरियाज, तब तो आपके लिए फैक्चुअल हो गया क्वेश्चन. अगर आपने नहीं रटा है तो आपके लिए क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल हो गया, क्योंकि नाउ यू नो दैट स्टेबल गवर्नमेंट वॉज नॉट अ पार्ट ऑफ इट, बट डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस वॉज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंटली अ पार्ट ऑफ इट, ताकि सदर्न स्टेट्स को उनके अच्छे परफॉर्मेंस के लिए कुछ इंसेंटिव दिया जा सके. सो दैट इज वाई कॉन्सेप्ट प्लस फैक्ट. लुक एट दिस, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर, इनमें से क्या UNOPA सस्टेनेबल इन्वेस्टमेंट में S3I का पार्ट है. कंप्लीटली फैक्चुअल है ना, कंप्लीटली फैक्चुअल. पता है तो पता है, नहीं पता है तो नहीं पता है, सिंपल. देन स्विट्जरलैंड लीडिंग एक्सपोर्टर है गोल्ड का, स्विट्जरलैंड में कितना गोल्ड मिलता है, क्या है, कंप्लीटली फैक्चुअल. इसमें कोई कॉन्सेप्ट ज्यादा है नहीं. इफ समबडी इज गुड इन इकोनॉमिक ज्योग्राफी तो वो स्विट्जरलैंड के बारे में सोच के शायद थोड़ा सा अंदाजा लगा ले, बट जनरली हम उतना पारंगत होते नहीं है, वी आर नॉट दैट एबल. सो इट्स ओके, ठीक है, बात समझ में आ गई. लुक एट अनदर क्वेश्चन, इंडिया अकाउंट्स फॉर 3.2% ऑफ ग्लोबल एक्सपोर्ट्स ऑफ गुड्स. आराम से देखने में ये चीज क्या लग रही है, सिर्फ ऐसे की कोर फैक्ट है, लेकिन जब आप अपने कॉन्सेप्ट प्रिपेयर करते हो ना, इवन देन यू प्रिपेयर दिस कि भाई इंडिया में तो बस 2% है. देन मेनी लोकल कंपनीज एंड सम फॉरेन कंपनीज ऑपरेटिंग इन इंडिया हैव टेकन एडवांटेज ऑफ द PLI स्कीम. दिस इज अ कॉन्सेप्चुअल स्टेटमेंट कि भाई PLI स्कीम का क्या कॉन्सेप्ट है. इफ यू नो द कॉन्सेप्ट, दिस इज नॉट अ फैक्चुअल स्टेटमेंट, राइट, दिस इज अ कॉन्सेप्चुअल स्टेटमेंट. सिमिलरली दिस इज स्टेबिलिटी एंड ग्रोथ पैक्ट ऑफ द यूरोपियन यूनियन, किस चीज की ट्रीटी है. पीपल विल से दैट इज कंप्लीटली फैक्चुअल, बट नो, इफ यू नो अबाउट हाउ द यूरोपियन यूनियन इज वर्किंग एंड हाउ द यूरोप इज परफॉर्मिंग ओवर द ईयर्स, जो आपको कैसे पता चलेगा, मंथली मैगजीन से पता चल जाएगा या फिर करंट अफेयर से बेसिकली पता चल जाएगा, देन इट इज अ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन फॉर यू. सो इधर कॉन्सेप्चुअल और फैक्चुअल, ओके. देन सिमिलरली MSME के बारे में क्वेश्चन है, इट इज ऑल्सो बेस्ड ऑन कॉन्सेप्ट एंड फैक्ट्स. ये सिर्फ कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है, वेयर बाई इट इज अबाउट CBDC. देखने के ऊपर से देखोगे CBDC इज अ फैक्चुअल क्वेश्चन, बट नो, हियर द कॉन्सेप्ट ऑफ CBDC, CBDC की वर्किंग, CBDC की टेक्नोलॉजी हैज बीन आस्क्ड, सो इट इज अ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन. नाउ बीटा क्या होता है, फैक्चुअल क्वेश्चन. सेल्फ हेल्प ग्रुप के बारे में, एक स्टेटमेंट कॉन्सेप्चुअल है, एक स्टेटमेंट फैक्चुअल है, ठीक है. क्या समझ में आया फ्रॉम ऑल ऑफ दिस, वॉट कैन यू एनालाइज, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट कि भाई आपको समझ में क्या आ रहा है. दैट इन इकॉनमी देर विल बी टू काइंड ऑफ स्टेटमेंट दैट विल कम, वन विल बी कॉन्सेप्चुअल एंड वन विल बी फैक्चुअल. ये सिर्फ 2023 का पेपर नहीं है, मैंने 2022 का भी पेपर आपके लिए रखा है. यहाँ पे भी आप देखोगे कंप्लीटली फैक्चुअल, कंप्लीटली कॉन्सेप्चुअल, कंप्लीटली कॉन्सेप्चुअल, कंप्लीटली फैक्चुअल, फैक्चुअल प्लस कॉन्सेप्चुअल, कंप्लीटली कॉन्सेप्चुअल, है ना. रियल सेक्टर क्या होता है, बहुत लोगों को टफ लगा क्वेश्चन, बट इफ यू नो अबाउट द रियल सेक्टर्स का कॉन्सेप्ट तो बहुत ईजी है. ये रियल सेक्टर क्या होता है, सेकेंडरी सेक्टर क्या होता है, वेरी वेरी ईजी, राइट. तो आप देखोगे कि आई हैव डिवाइडेड दीज ऑल्सो इंटू कॉन्सेप्ट एंड फैक्ट्स. सो इकॉनमी में बेसिकली दो तरीके की चीजें होती हैं, एक कॉन्सेप्ट और एक फैक्ट. ये मैं आपको क्यों समझा रहा हूँ, क्यों बता रहा हूँ, क्यों इस वीडियो में मैंने इंक्लूड किया, ताकि मैं आपको ये समझा सकूँ कि आपका राइट सोर्स क्या होना चाहिए. एनी सोर्स दैट यू आर डूइंग विल हैव स्टैटिक करंट एंड देन यू विल नीड टू रीड सम करंट सेपरेटली, ठीक है. कोई भी सोर्स में आपको स्टैटिक मिलेगा, करंट मिलेगा और थोड़ा सा करंट आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा. इन सब चीजों में अगर आपका कॉन्सेप्चुअल और फैक्चुअल स्टेटमेंट्स, फैक्चुअल चीजें कवर्ड है, देन इट इज अ राइट सोर्स फॉर यू. ऑलराइट, बात समझ में आई. अगर कोई एक सोर्स कम समय में आपके कॉन्सेप्ट बिल्ड करा रहा है और आपको रिक्वायर्ड फैक्ट्स प्रोवाइड करा रहा है, देन इट इज अ परफेक्ट सोर्स फॉर यू. देन आपको उसमें इशू नहीं आएगा उसको यूज करने में. नाउ प्रॉब्लम कहाँ है, देर आर अ लॉट ऑफ सोर्सेज इन द मार्केट. मृणाल सर ने अपने हैंड आउट दे रखे हैं और उनका बहुत ही बड़ा कोर्स है एक. देन देर इज अ बुक बाय विवेक सिंह सर, ठीक है, दिस इज फॉर बोथ प्रीलिम्स एंड मेंस. देन देर इज
श्री राम की बुक दैट गोज ऑन, काफ़ी पिछले कई एडिशन्स आ चुके हैं इसके, एनसीईआरटीज तो हैं 3-4 सालों की, 3-4 क्लासेस की, देर आर अदर बुक्स एज वेल, अभी एक AIR 1 है पुराने, उन्होंने भी एक बुक लिखी है इकॉनमी, सो देर आर लॉट ऑफ सोर्सेज दैट आर गोइंग ऑन इन द मार्केट, ठीक है। अभी मैं बताता हूँ कि इशू क्या है, श्रीराम की बुक प्रेफर इसलिए नहीं करी जाती है क्योंकि इसकी लैंग्वेज बहुत आसान नहीं है, द लैंग्वेज ऑफ दिस पर्टिकुलर बुक इज अ बिट टफ, सी दिस ऑल ऑफ दिस इज पर्सनल ओपिनियन, आपको लेना है लो, नहीं लेना है नहीं, एज अ स्टूडेंट बता रहा हूँ क्योंकि सब कुछ यूज करके देख चुका हूँ मैं, ठीक है। द लैंग्वेज ऑफ दिस बुक इज अ बिट टफ, मृणाल सर के हैंड आउट्स की भाई वही दिक्कत है, इट इज हैवीली बल्कि, बहुत ही ज्यादा बल्कि है, मैं आपको बता रहा हूँ, आई हैव बीन इन दिस मेंटरिंग सिस्टम फॉर द पास्ट 3+ ईयर्स, मोर देन 3 ईयर्स, मैक्सिमम स्टूडेंट्स मेरे सामने, मैंने 3 प्री दिलवाए हैं, 21 का 22 का 23 का, द मैक्सिमम डाउट द मैक्सिमम इशू दैट पीपल फेस इन इकोनॉमी ड्यूरिंग द लास्ट 2 मंथ और लास्ट 1 मंथ इज कि सर मृणाल सर के हैंड आउट्स पड़े थे बट अब समझ नहीं आ रहा है कि रिवाइज कैसे करें, ठीक है, क्योंकि या तो कोई शॉर्ट नोट्स उठा लिए हैं, खुद के तो शॉर्ट नोट्स बनाए नहीं है तो रिविजन करने में दिक्कत आ रहा है, और शॉर्ट नोट्स उठा लिए हैं तो अब लिंकेज नहीं हो रहे हैं, क्योंकि ऑब्वियसली दिस इज नॉट अ फैक्चुअल सब्जेक्ट वेर यू कैन जस्ट पिक अप शॉर्ट नोट्स एंड यू नो डू इट, आपको कॉन्सेप्ट चाहिए होंगे, कॉन्सेप्ट बिल्ट नहीं है तो नहीं हो पाएगा, तो हिस्ट्री में शॉर्ट नोट काम कर जाएंगे किसी दूसरे के, यहां तो खुद के चाहिए होंगे, और 1200 इन पेजेस को शॉर्ट नोट में कन्वर्ट करना इज टू टफ, तो मृणाल सर की उसकी ये दिक्कत तो है भाई, ही इज अ गुड टीचर, इज ऑब्वियसली अ गुड टीचर, बट दिस इज दिस पर्टिकुलर इशू। नाउ एनसीईआरटीज तो ठीक है, दे विल हेल्प यू कवर द बेसिक्स, उससे ज्यादा कुछ कराती नहीं है वो, अपडेशन कुछ है नहीं उनमें, फैक्चुअल कंटेंट कुछ मिलेगा नहीं, करंट अफेयर कुछ मिलेगा नहीं, सो अ बिग इशू। ये बुक मैंने अभी पढ़ी नहीं है, सो नॉट अवेयर अबाउट इट, और भी बहुत सारे सोर्सेज हैं, खैर। नाउ लेट्स कम टू दिस पर्टिकुलर सोर्स, विवेक सिंह सर की बुक, इसके ना बहुत सारे फायदे हैं, मैं एक करके बताता हूँ, वाई एम आई टेलिंग यू टू यूज दिस बुक, सुन लो एक बार, करना है करना, नहीं करना है तो ये बता दूंगा कि मृणाल सर की बुक अगर कर रहे हो तो कैसे करना है, लिसन टू दिस बट वंस। सबसे पहली चीज, ये PDF में अवेलेबल है, ये PDF है ना, ऐसा कुछ नहीं है कि मैं दिखा रहा हूँ, सर ने खुद ही डाल रखी है PDF, विवेक सिंह सर ने, 7th एडिशन लेटेस्ट एडिशन है, 2023-24 में ही आई है, तो 2023 अप्रैल तक की चीज़ें तो इसमें अपडेटेड ही हैं, सो यू डोंट नीड टू रीड एनीथिंग अदर देन करंट अफेयर, है ना, कि बस एक साल का करंट अफेयर साथ में कवर कर लोगे, वो भी बताऊंगा कहाँ से करना है, क्या करना है, मैं क्या कराऊंगा, सब बताऊंगा, सुन लो, ठीक है। सेकेंडली, इफ यू विल रीड दिस, इट कवर्स बोथ प्रीलिम्स एंड मीन्स, इट गिव्स यू द कंसेप्चुअल क्लैरिटी बिकॉज इट इज अ लॉट ऑफ डायग्राम्स, ग्राफ, फ्लो चार्ट्स वगैरह, पर साथ साथ में इसमें डेटा और स्कीम्स भी हैं जो UPSC पूछता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं, तो आप साथ साथ में हर चैप्टर के बाद उसको भी कवर करते रहोगे, फिर लास्ट ईयर का बजट और इकोनॉमिक सर्वे जहां जहां भी रिक्वायर्ड था वो कवर्ड है, इस ईयर के बजट और इकोनॉमिक सर्वे का क्या करना है इसी वीडियो में बताऊंगा, जस्ट कीप लिसनिंग टू दिस। सर हैज हिमसेल्फ सेड कि भाई प्रीलिम्स का सिलेबस 3 चैप्टर्स में मेजरली है लेकिन बाकी भी पढ़ने हैं, तो हम बाकी भी पढ़ेंगे, वो मैंने आपके लिए पूरा प्लान बनाया है। ऑलराइट, तो एक तो सबसे पहली बात क्या है कि इसकी PDF अवेलेबल है, तो इट इज वेरी इजिली सर्चेबल, ठीक है। देन सेकेंडली, दिस एंटायर PDF, दिस एंटायर थिंग इज अराउंड 450 पेजेस, इसमें से भी कुछ पेजेस पढ़ने ही नहीं है, तो इट इज लेस देन मे बी 380-390, है ना, इतने पेजेस के आसपास की बचती है, सो समझ रहे हो आप, इट इज 1/4 द मृणाल सर हैंड आउट्स, तो बहुत कम है, बहुत लेसर है, येट इट इज़ वेरी कॉम्प्रिहेंसिव, मैंने खुद यूज़ किया, खुद पूरी बुक पढ़ी है, तो आई अंडरस्टैंड कि बुक अच्छी लिखी हुई है, इसके साथ कोई लेक्चर्स कवर करने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, सो ना पैसे खर्च होंगे ना टाइम बर्बाद होगा, राइट, ये इतने जो इतना है ये 400 पेजेस आप 9-10 दिन में पूरा का पूरा कवर कर दोगे एंड यू आर डन विद इट, सब कुछ समझ में आ जाएगा, जो नहीं समझ आएगा मैं बता ही दूंगा, सो यू डोंट नीड टू डू लेक्चर्स। अगली चीज़ इसमें ये एक क्या अच्छी है, दैट इट इज़ रिटन इन अ वेरी ल्यूसिड एंड अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज, राइट, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स जार्गन्स नहीं यूज़ किए हैं, जहाँ ग्राफ्स छोटे छोटे एग्जाम्पल्स चाहिए वो फॉर्मल वे में प्रेजेंटेड हैं। मृणाल सर की हैंडआउट्स में एक जो मुझे पर्सनल इशू आता है वो ये आता है कि वो मतलब ऐसे बीच में मीम्स जो हैं या वो जो ऐसे जोक टाइप की चीज़ें हैं दे डोंट मतलब मेक को वो समझ नहीं आता है थोड़ा, है ना, या फिर मान लो कोई दूसरी लैंग्वेज में कोई चीज़ें लिखी हैं, मेरे लिए थोड़ा सा टफ है वो, तो इट मेक को जब मैं बुक पढ़ रहा हूँ तो आई नीड समथिंग फॉर्मल, ताकि मैं एक के बाद चीज़ें बिल्ड करता जाऊँ अपने दिमाग में, सो दैट इज समथिंग दैट लैक्स देयर, वो यहाँ पे इशू नहीं आता है उस पर्टिकुलर चीज़ में। नाउ इसका एक बहुत बड़ा एडवांटेज और क्या है साथ में, कि हर चैप्टर के बाद इफ़ यू कवर दिस पर्टिकुलर चैप्टर यू विल बी एबल टू डू द PYQs बेस्ड ऑन दिस चैप्टर, एंड सेकेंडली यू विल बी एबल टू डू एन MCQ सेट विच इज ऑल्सो रिलीज बाय सर, जिसमें 550 MCQs होते हैं आपके, हेयर इट इज गिवन हेयर ECO 550, राइट, तो ये सारा का सारा आप साथ में कवर कर सकते हो, तो इससे क्या होगा कि आपकी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग साथ साथ टेस्ट होती रहेगी, बात समझ में आ रही है।
मैं कोई एंडोर्स नहीं कर रहा हूँ क्योंकि फ्रीली अवेलेबल है ना, मेरी आज तक विवेक सिंह सर से कोई बात नहीं हुई है, तो प्लीज़ डोंट, मतलब मैं खुद यूज़ किया है इसलिए स्टूडेंट्स को फ़ायदा करे ऐसी चीज़ बता रहा हूँ, और मैं आपको हेल्प कर सकता हूँ ये पूरा कवर कराने में, इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है। ये वाली चीज़ हो गई। एक और बहुत बड़ा फायदा इसका क्या है, दैट दिस एंटायर बुक इज डिवाइडेड एज पर यूपीएससी सिलेबस। देखो ये चैप्टर्स हैं इसमें, है ना, फंडा एक दे, देखो ये यूपीएससी का सिलेबस है प्रीलिम्स का, इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, पॉवर्टी, इंक्लूजन, डेमोग्राफिक, सोशल सेक्टर इनिशिएटिव, देन सिमिलरली प्लानिंग, ग्रोथ, इंक्लूसिव ग्रोथ, गवर्नमेंट बजटिंग। आप देखोगे पूरा का पूरा इसी तरीके से डिवाइडेड है ना, मैक्रो इकोनॉमी, मनी बैंकिंग, देन लुक एट दिस हियर बजटिंग। तो हर चीज सिलेबस के हिसाब से, प्रीलिम्स सिलेबस, लैंड रिफॉर्म्स मेंस का टॉपिक है, एज इट इज वैसे की वैसे डिवाइडेड है। नाउ ये जैसे चैप्टर इस बार बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, बट ये मैं आपको खैर पॉलिसी रिव्यू के थ्रू पढ़ाऊंगा, सो चलो उस पर बाद में आते हैं। तो ये वाली एक चीज है दैट दिस इज एज पर द सिलेबस, साथ साथ में आप पीवाईक्यूज एमसीक्यूज कर लेते हो तब क्या पूरा का पूरा टेस्ट हो जाता है। इसलिए मैं आपको बोलूंगा कि लिसन टू द प्लान दैट आई एम गोइंग टू गिव यू एंड देन फॉलो दैट प्लान विद मी फॉर 9 days एंड यू विल बी डन विद एवरीथिंग दैट यू नीड फॉर इकोनॉमी। बात समझ में आ गई, अब सुनते हैं, ठीक है। अब आगे सुनो मेरी बात ध्यान से, ये एक 9 दिन का शेड्यूल दे रहा हूँ, शेड्यूल दे रहा हूँ जस्ट फॉर 9 days, फॉलो इट पूरा 9 दिन में। सिर्फ ये नहीं पढ़ना है ना, अपने साथ साथ में जो चीज़ें कर रहे हो कवर करते रहो, जो जीएस का पार्ट है, जीएस का हिस्सा है, वो इसको दे दो, इट विल बी डन। सो दिस विल स्टार्ट, यू कैन स्टार्ट इट ऑन योर ओन, बट फ्रॉम माई साइड इट विल स्टार्ट ऑन 5th of Feb, ठीक है, विच इज मंडे। ओके, 13 Feb को खत्म हो जाएगा, 14 Feb को आप फ्री फील करोगे और वैलेंटाइन भी मना सकते हो, जो अच्छी, मतलब जो किस्मत अच्छी बुरी तो पता नहीं, बट जो है जिनके जिनके पास है मौका वो मना सकते हैं। तो खैर, लेट्स टॉक अबाउट इट नाउ। ऑन डे 1 यू हैव टू डू चैप्टर 1 फ्रॉम द बुक एंड चैप्टर 1 फ्रॉम द एमसीक्यू बुक, द 550 वाला, ठीक है। डे 2 पे चैप्टर 2, डे 3 पे चैप्टर 3, और डे 2 एंड 3 मिला के चैप्टर 2 ऑफ द एमसीक्यू बुक। सिमिलरली डे 4 पे चैप्टर 4 एंड चैप्टर 3 ऑफ द एमसीक्यू बुक, डे 5 पे चैप्टर 9, 10, डे 6 पे चैप्टर 11, 12 फ्रॉम द बुक, एंड देन हियर चैप्टर 4, डे 5 और 6 में पूरा चैप्टर 4 ऑफ एमसीक्यूज, डे 7 चैप्टर एमसीक्यूज, डे 8 चैप्टर एमसीक्यूज, डे 9। तो आपका ना प्रीलिम्स का सिलेबस लगभग यहीं तक खत्म हो जाएगा, बट कुछ चीज़ें डे 9 को, कुछ चैप्टर्स बचेंगे, हम साथ साथ ये भी कवर कर लेंगे, थोड़ी सी चीज़ें क्यों छोड़े, मेंस भी पूरा साथ साथ कवर हो जाएगा। अंडरस्टूड? ये पूरा डिवाइडेड है, ये मैंने किस लॉजिक से डिवाइड किया वो भी समझ लो। जैसे फॉर एग्जाम्पल डे 1 पे आपको ये कवर करना है, फंडामेंटल्स ऑफ मैक्रो इकोनॉमी, सबसे पहले यही जरूरी है। साथ साथ में आप क्या करोगे, फंडामेंटल्स ऑफ मैक्रो इकोनॉमी के पूरे एमसीक्यू सॉल्व कर लोगे, ठीक है। लास्ट में इसी में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दे रखे हैं ये कर लोगे। सेकंड डे पे, डे 2 और डे 3 पे आपको मनी एंड बैंकिंग पार्ट 1, मनी एंड बैंकिंग पार्ट 2, साथ में इसके एमसीक्यूज, मनी एंड बैंकिंग के एमसीक्यूज, ऐसे करके वी विल बी कवरिंग दिस पर्टिकुलर बुक। ये साथ साथ मैंने यहां भी लिख दिया है चैप्टर फ्रॉम दिस पर्टिकुलर बुक, एंड यहाँ पे मैं लिख दिया है कि किस दिन पे कितना करना है, और ये तो ओवरऑल आपका शेड्यूल है, अगर आपको वहां नहीं देखना तो आप यहाँ पे देख सकते हो। आई होप दिस पर्टिकुलर थिंग इज क्लियर, ठीक है। आई होप दिस पर्टिकुलर थिंग इज अंडरस्टैंडेबल टू ऑल ऑफ यू, ऑल राइट। सो नाउ वी विल डू इट। अब आते हैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज पे कि भाई मैं कैसे हेल्प करूंगा, हाउ वुड आई हेल्प यू इन दिस पर्टिकुलर थिंग, ठीक है। लेट अस हैव अ लुक एट दैट। अब ये सिर्फ उन लोगों के लिए है, उन लोगों को मिलेगा जो यहाँ तक टिके हैं, जो यहाँ तक बैठे हैं। चलो, माय हेल्प। सबसे पहले आई विल गिव यू 10 hours ऑफ लेक्चर्स टू कवर 400 आउट ऑफ दिस 550 questions, यहां तक ये जो questions हैं सबसे इंपॉर्टेंट जो prelims के लिए हैं, यहां तक दिस जो सबसे इंपॉर्टेंट है prelims के लिए, इसके बाद क्योंकि इट इज मेजरली फैक्चुअल, ये 150 questions फैक्चुअल हैं, बट ये 400 questions जो बहुत हाईली कॉन्सेप्चुअल होते हैं, जहां पे लोगों को दिक्कत आती है, जिससे हर साल questions आते हैं, हर साल इन्फ्लेशन से, बजटिंग से, मनी सप्लाई से सबसे क्वेश्चन आते हैं ना, GDP से, ये सब मैं कवर कराऊंगा 400 क्वेश्चंस इन लेक्चर्स, ठीक है। आई विल प्रोवाइड यू दीज लेक्चर्स, आई हैव ऑलरेडी रिकॉर्डेड देम, सब रखे हुए हैं, तो ऐसे कोई मेरे ऊपर भी बहुत हैवी बर्डन नहीं आएगा और आपका भी सारा काम ईज हो जाएगा। आपको पता है मेरे को इकोनॉमी पढ़ाने में मजा आता है, आई रियली लव इट, तो यू विल इंजॉय इट। 10 hours के लेक्चर में 400 MCQs आपके कवर हो जाएंगे, जहां आपको लगे कि इस क्वेश्चन में मेरे को दिक्कत आ रही है वो देख लिए, टाइम है तो पूरे देख लिए, 10 ही घंटे की बात है, रोज 1 घंटा देना, यू विल बी डन विद इट। इन्वेस्ट करो 1 hour रोज का, कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग विल बी बिल्ट। सेकंड, करंट अफेयर्स, इफ यू आर डन विद मंथली मैगजीन रेलिवेंट नोट्स, ओनली रेलिवेंट नोट्स जो हमने बनवाए थे, दैट हंड्रेड्स एंड हंड्रेड्स ऑफ पीपल, नियरली 1000 पीपल हैव मेड विद मी। If you have done this, you just have to revise this. If you have not done this, then अब उठा के मंथली मैगजीन मत करना। PT 365 आने वाली है, अब सुनोगे ध्यान से,
मैं करा दूंगा, जब भी आएगी आई विल टेक द एंटायर PT365 का लेक्चर, अभी के अभी बोल रहा हूँ, अनाउंस कर रहा हूँ, दिस इज द अनाउंसमेंट वीडियो। बात समझ में आ गई, पूरी PT365 करंट अफेयर मैं कवर कराऊंगा, ठीक है, ये आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, इकोनॉमी के लिए आई विल बी कवरिंग इट। कोई कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं है करंट अफेयर के लिए, कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, यहीं पे आई विल कवर इट इन अ लाइव क्लास, मोस्ट प्रोबेबली लाइव क्लास, मोस्ट प्रोबेबली या तो रिकॉर्डेड या तो लाइव, बट लाइव के चांसेस ज्यादा हैं। देन नाउ कम टू बजट, करंट अफेयर स्टैटिक सॉर्ट हो गया, ठीक है, स्टैटिक के लिए कुछ नहीं करना है, ये स्केड्यूल फॉलो करना है, ये लेक्चर्स देखने हैं, स्टैटिक सॉर्टेड, करंट अफेयर के लिए कुछ नहीं करना है, आने तो PT365 मैं करा दूंगा, ORN बना लिया तो खुद से कर लो, अभी और कुछ करने की जरूरत नहीं है। बजट और सर्वे बचा, बजट 3rd February, Saturday, 8 PM, लाइव एट द अंडरस्टैंड UPSC यूट्यूब चैनल, ऐसा कॉम्प्रिहेंसिव बेहतरीन एनालिसिस दूंगा, जो भी 3-4 क्वेश्चंस बजट से आते हैं और जो भी 1-2 क्वेश्चंस या फिर जितने भी क्वेश्चंस में मेंस में यूज कर सकते हो, सब कुछ यहीं से कवर हो जाएगा, एवरीथिंग, सब कुछ A to Z। लास्टली इको सर्वे या पॉलिसी रिव्यू डॉक्यूमेंट आता है, ठीक है, इस बार इकोनॉमिक सर्वे नहीं आया है, पिछली बार तक का इकोनॉमिक सर्वे वेग सिंह सर की बुक में कवर्ड ही है, इस बार आया पॉलिसी रिव्यू डॉक्यूमेंट, मोस्ट प्रोबेबली इसमें से इस बार 1 या 2 क्वेश्चंस आएंगे, मैं कवर करा दूंगा व्हेनेवर आई गेट टाइम, जैसे टाइम मिलेगा बजट के बाद, एक बार मैं पढ़ रहा हूँ इसको अभी, जैसे कवर हो जाएगा आई विल टीच यू द एंटायर पॉलिसी रिव्यू डॉक्यूमेंट, ठीक है, इसमें जो भी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट फॉर यू राइट नाउ, जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है या तो प्री के लिए या तो मेंस के लिए, मैं आपको कवर करा दूंगा, ठीक है, शॉर्ट में, क्रिस्प में, येट कॉम्प्रिहेंसिव एंड इफेक्टिव एंड प्रोडक्टिव, ठीक है। दिस पर्टिकुलर लेक्चर दैट इज हैपनिंग टुमारो इज अ VIP लेक्चर, है ना, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड प्रोडक्टिव, अ VIP लेक्चर, इसको तो मिस करना ही नहीं, अटेंड इट लाइव, आपको लाइव ही अटेंड करना है। बात समझ में आ गई, बहुत मेहनत जा रही है मेरी इसमें, मैंने सब इंटरव्यू के काम रोक दिए अभी के लिए, आई एम वर्किंग ऑन दिस, एक बार सुन लोगे पूरा क्लियर हो जाएगा, इकोनॉमी की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग बन जाएगी, आई होप दिस इज क्लियर। मेरे को बता देना अगर आपको प्लान और आपको मेरा कॉन्ट्रीब्यूशन इसमें कैसा लग रहा है, यहाँ पे लेक्चर्स में ऑलरेडी दे दूंगा आपको, एक एक करके रोज लेक्चर आता जाएगा, एंड यू विल बी कवरिंग इट, करंट अफेयर्स के लेक्चर्स, बजट का लेक्चर, सर्वे का लेक्चर, ये सब भी मैं ही देने की कोशिश करूंगा, तो मोस्ट प्रोबेबली आपकी पूरी इकोनॉमी मैं ही संभाल लूंगा, ठीक है। इस बात पे जो आपको इंपॉर्टेंट लगे, जो आपको लगे कि आपको हेल्प होगी प्रिपरेशन में, टेल दैट टू मी इन द कॉमेंट सेक्शन, आई विल बी रीडिंग ऑल योर कॉमेंट्स, मेरे को जरूर बताना, इट विल रियली हेल्प मी कनेक्ट विद यू, हेल्प मी कनेक्ट विद यू, ऑल राइट, ठीक है, क्लियर हो गया, आई होप दिस पर्टिकुलर थिंग इज क्लियर, यू कैन हैव अ लुक एट दिस पर्टिकुलर पेज, यू कैन टेक इट स्क्रीनशॉट इफ यू वॉन्ट टू, ऑल्सो येस, लास्टली द विवेक सिंह सर बुक PDF अंडरस्टैंड UPSC टेलीग्राम चैनल, द विवेक सिंह सर 550 अंडरस्टैंड UPSC टेलीग्राम चैनल PDF इसकी, ठीक है, दिस स्केड्यूल अंडरस्टैंड UPSC टेलीग्राम चैनल, ठीक है, सब कुछ, ऑल द लेक्चर्स दैट विल बी कमिंग, कहाँ पोस्ट होंगे सबसे पहले, अंडरस्टैंड UPSC टेलीग्राम चैनल, सो अंडरस्टैंड UPSC टेलीग्राम चैनल दैट हैज़ 75,000 पीपल ऑलरेडी, 75,000 स्ट्रॉन्ग फैमिली हो गई है ये, थैंक यू फॉर दैट एज वेल, डू ज्वाइन इट, यू विल गेट एवरीथिंग हियर, कल सुबह तक आ जाएगा सब कुछ, अच्छे से करो एंड बी ब्रिलियंट। बजट कराऊंगा उसका डॉक्यूमेंट, उसके नोट्स भी अंडरस्टैंड UPSC टेलीग्राम चैनल, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, कॉमेंट में पिंड मिल जाएगा, ठीक है, सो join it and take the benefit out of it. Please do drop a comment and tell me what you're feeling currently. या फिर आपको और भी कुछ चाहिए कि मैं और कुछ कराऊँ, या मेरे से कोई शिकायत है, कुछ भी है, तो प्लीज़ बताओ मुझे, आई एम हेयर टू लिसन टू यू एंड एड्रेस योर क्वेरीज एंड हेल्प यू क्लियर दिस एग्जामिनेशन। मेहनत लग रही है बहुत, तो आपको भी मेहनत करनी है, ठीक है, मेहनत, शिद्दत, प्रयास, सब करेंगे, MSP बन गया ये तो मेहनत, शिद्दत, प्रयास, सब करेंगे, एग्जाम क्लियर करेंगे, ठीक है, हौसला नहीं हारना है, मैंने हमेशा बोला है, यू जस्ट नीड 2 पीपल टू बिलीव इन यू, द फर्स्ट वन इज यू एंड द सेकेंड इज मी, योर ब्रदर, योर मेंटोर, योर गाइड, योर हेल्प, सत्यम जैन, दिस इज मी साइनिंग ऑफ, टिल वी मीट नेक्स्ट टाइम, आई होप यू लाइक दिस पर्टिकुलर लेक्चर, इफ यू डू प्लीज हेल्प अस रीच टू मोर नंबर ऑफ पीपल बाई शेयरिंग इट विद द कम्युनिटी। Till we meet next time, this is Satyam Jain signing off. Jai Hind, Vande Mataram. Let the game begin.